ये देखो बच्चों, हमारे जानवर 4 लेन में खड़े और 2 कारें, और ये देखो यार ट्रेन का इंजन भी खड़ा है। लेकिन ये इधर क्या कर रहे हैं मैं आपको बताता हूँ। इनको लेने आएगा एक ट्रेलर जो कि इनको लेके आगे जो है छोड़ेगा। तो चलते हैं, अभी ट्रेलर को लेके आते हैं। देखो बच्चों, ये हमारा ट्रेलर आ चुका है, बल्कि आ रहा रास्ते में, अभी पहुंचा नहीं है। ये इन सबको उठाएगा, उठाकर इनको आगे ले जाएगा। ये इधर हमने ट्रेलर को पहुंचा दिया है, और इधर थोड़ा सा रिवर्स करते हैं। रिवर्स करने के बाद थोड़ा सा ऐसे टर्न करेंगे, फिर ऐसे करेंगे, थोड़ा सा आगे आएगा, थोड़ा सा पीछे मुड़ेंगे, और सीधा भैया इसको ना ऐसे करके खड़ा करेंगे, ताकि जानवर और कारें आराम से लोड हो सके। सबसे पहले हम जो है ये 2 कारें इसके ऊपर लोड करते हैं। एक लोड हो गई, दूसरी अभी लोड करते हैं। एक काम करते हैं, अभी यहाँ पर जो है ना ट्रेन का इंजन ऊपर रखते हैं। अरे ये तो हमने ऊपर इंजन रख दिया। अब जानवरों को हम किधर खड़ा करें? तो एक काम करते हैं, छत पे खड़ा करते हैं ट्रेले के ऊपर। इसको इधर खड़ा करते हैं, तो भैया इसको इधर खड़ा करते हैं। तो भैया शेर को इधर पीछे खड़ा करते हैं। तो भैया हाथी जो है सबसे पीछे इधर खड़ा करते हैं। तो एक काम करते हैं, इधर जो है ना ट्रेलर को पीछे से बंद करते हैं। आप एक तो हमारा जानवर नीचे अभी से गिर गया, इसको तो यार चोट भी लग गई होगी। कोई नहीं है भाई, अभी जो है ना शेर है, शेरों को चोट नहीं लगती, ये तो होता है भैया। तो एक काम करते हैं, ट्रेले को ऊपर आगे लेते हैं, आगे चलते हैं। चल भाई आगे चलो चलो, हमारा जानवर आगे। तो भैया ये देखो ट्रेलर हमारा जो है अभी आगे जा रहा है जोरों शोरों से। अरे ये देखो, एक हमारा जो है शेर दोबारा जो है ना गिर गया। अबे शेर, तेरे को क्या है? तू बार बार क्यों गिर रहा है? नीचे चल चल, तेरे को अपनी मंजिल तक पहुंचाना है। ये देखो भैया, हमारा जो है ना इधर फर्स्ट मंजिल तक तो पहुंच चुका है, लेकिन बड़ा मसला तो ये है, ये इस पुल से ऊपर जाएगा। तो हम इसको कैसे ऊपर लेके जाएंगे? चलो कोशिश करते हैं। चलो भाई, इसको एक काम करते हैं, ऐसे थोड़ा सा मोड़ते हैं, आहिस्ता आहिस्ता यू टर्न लेंगे, ताकि इसको सही तरीके से ऊपर चढ़ा सके। चल भाई, तरीके से ऊपर जाना है। बढ़िया, पुल कमजोर है भाईजान, ऐसे न हो कि सारे के सारी जानवर और गाड़ी हमारी डैमेज हो जाए। तो चलो भाई, बहुत ही बढ़िया। मुश्किल तो रास्ता तो है, लेकिन हमने ऊपर गाड़ी को लाजमी चढ़ाना है। तो आज ये वीडियो आपने पूरा एंड तक देखना है। तो चल भाई, गाड़ी वाले होशियारी से, ऐसे ना हो कि हमारे जानवर की गिरा दो। चलते चलो चलते चलो। अब ये देखो, ये सारे जानवर टेढ़े हो गए हैं। ट्रेन का इंजन पीछे की तरफ आ रहा है, लगता है ये ऊपर नहीं पहुंच पाएगा, और रास्ते में सारा सामान गिरा देगा। कोशिश करते हैं। अब ये देख, एक तो जानवर हमारा चला गया भाई नीचे। अब ये देखो, अब ये तो दूसरा भी जा रहा है। अब ये 2 और गिर गए। अब यार, ये तो काम ही सारा खराब हो गया। अब ये देखो, ये पीछे रिवर्स की तरफ आ रहा है, ये ऊपर नहीं। अब ये सारा हमारा बुल गिर गया। अब ये देखो, हमारा ट्रेलर भी गिर गया। ओ यार, ये सारा हमारा नुकसान हो गया। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा?